ये है हमारे शहर की सबसे बड़ी कबाड़ी की दुकान, क्योंकि यहाँ पर आपको हमारे शहर की सारी गाड़ियाँ देखने को मिलेंगी। अरे रुको रुको, नई वाली नहीं, पुरानी वाली, यानी कि यहाँ पर आपको टूटी फूटी गाड़ियाँ देखने को मिलेंगी। और ये देखो, यहाँ पर एक टूटा हुआ एरोप्लेन भी है। लेकिन जरा एक सेकेंड गाइज, आप लोग जरा यहाँ पर देखो भाई, ये कौन सी वाली बाइक है? और ये तो दिखने में एकदम नई लग रही है। चलो सबसे पहले इसको यहाँ से बाहर निकालते हैं। तो मैंने यहाँ से इस एरोप्लेन को हटा दिया है। और अब आप लोग जरा इस बाइक को देखो, ये तो एकदम नई बाइक है और लगता है किसी अमीर आदमी ने इसे यहाँ फेंक दिया होगा। और गाइस, क्या आपको पता है कि लाइक एंड सब्सक्राइब करके आप लोग भी अमीर बन सकते हैं? अगर आपको यकीन नहीं होता तो जरा ट्राई करके देख